नमस्कार दोस्तों, राम राम। आज मैं अभी आप लोगों को बाल कांड के कुछ चौपाई सुनाने जा रहा हूँ। स्मरण कीजिए, प्रभु का नाम लीजिए। संत सरल चित जगत हित जानी सुभाव सनेहु, बाल विनय सुनि करई कृपा राम चरण रति देहु। संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं विनय करता हूँ। मेरी इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री राम जी के चरणों में मुझे प्रीति दें। बहुरी बंदी खल गन सति भाए, जे बिनु काज दाहिन बाएं। पर हित हानि लाभ जिन केरे, उजर हरस विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजरने में हर्ष और वसने में विषाद होता है। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहज बाहु से। जे पर दोष लखहि सह साखी, पर हित घृत जिनके मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ कहीं करने में सहस्त्र बाहों के समान वीर है। जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं। तेज कृषानु रोष महिषेषा, अघ अब गुण धन धनी धनेशा। उदय केत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोबत नीके। जो तेज दूसरों के जलाने वाले ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी है। जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। पर अकाजू लगी तनु परिहरहि, अजिमि हिम उपल कृषि दलि गरहि। बंदौ खल जस शेष सरोसा, सहस बदन वरन पर दोषा। जैसे ओले खेती के नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों को काम के बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनि परनवं पृथ्वीराज समाना, परयग सुनइ सहस दस काना। बहुर सक सम बिनवं तेई, संतत सुरा निकहित जेहि। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनको विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदिरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानिक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वर्ज जेहि सदा प्यारा,
सहस नयन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरिमित ही सुनत जरहि खल रीति, जानी पानी जुग जोरी जन बिनती करे सप्रीति। बोलिए प्रेम से सियावर रामचंद्र की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय। दुष्टों की यह रीत है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है, उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिस के नानी होरा, अति न निज और न लाओ बभोरा। वाइस पलहि अति अनुरागा, हो यही निरामिस कबहु की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु मैं अपनी ओर से कभी नहीं चुकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं? नहीं। बंदौ संत सज्जन चरना, अदुख प्रद उभय बीच कछुअरना। बिछुरत एक प्राण हरि लीहि, अमिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोंक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल अनभल निज निज कर तूती, अलहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, अगर लय नल कलिमल सरि व्याधु। गुणयब गुण जानत सब कोई, जो जेहि भाव निकते ही सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्म नाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पैल है
लहे निचाही नीचू, सुधा सराही अमृता, गरल सराही मीचू। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होता है और विष की मारने में। खलयग अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अब गाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, असंग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भलऊ पोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, अविधि प्रपंचो गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमय सुजीवन माहरु मीची। माया ब्रह्मा जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंक अभिनेशा। काशी मग सुर सरि क्रम नासा, मरऊ मारब महि देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, अनिगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दीन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन, सुंदर जीवन मृत्यु। माया ब्रह्मा जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवार मालवा। ब्राह्मण कषाई, स्वर्ग नरक अनुराग वैराग्य। सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जर चेतन गुण दोषमय, विषव किन करतार। संत हंस गुण गाहे, पै परिहरि बारी विकार। बोलिए प्रेम से श्यावर रामचंद्र की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विधाता, अतब तज दोष गुण ही मनुराता। काल सुभाव करम बरियाई, अभलहु प्रकृति बसचु कहीं भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरुक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सुधारी हरिजन जिमिलेहि, अदलि दुख दोष बिमल जसु देहि। खलहु करहि भल पाई सुसंगु, मिटई न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं
और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुबेश जगबंचक जेऊ, अबेस प्रताप पुजहि तेऊ। उघरहि अंत न होई निबाहु, काल नेम जिमि रावण रेहू। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु का वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक ना एक दिन वे चौरे आ ही जाते हैं, अंत तक उसका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कियहु क्यूबेसु साधु सन मानु, अजिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहू, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेदों में है और सभी लोग इसको जानते हैं। बोलिए प्रेम से सियावर रामचंद्र की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, सब देवतन की जय, सब भक्तन की जय, ग्राम देवता की जय, डाकनी माता की जय, माता पिता की जय। हर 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 महादेव। साथियों, कल मैं फिर से इसी टाइम पे वालकंड का जो चौपाई छूट गया है उसे लेकर फिर मैं आप लोगों के बीच में आऊँगा। तब तक आपसे मैं अनुमति चाहता हूँ और मैं अपने कार्य के लिए आगे बढ़ता हूँ। जय जय सिया राम, जय जय सिया राम, जय जय सिया राम। धन्यवाद।